मैंने बहुत दिनों पहले स्क्विशीज़ मंगाए थे और वो फाइनली आ गए हैं मेरे पास और मैंने अमेज़न से मंगाया था। तो लेट्स अनबॉक्स इट। सो फर्स्ट आई थिंक आई हैव नीडल्स। ओके दिस इज लुकिंग लाइक really pretty. It has seashells in it. Oh, it's so satisfying. I think it is too hard, but still pretty and squishy. So next I have a ice cube needle. Oh, it is so soft. It is literally so soft. ओह, इसके अंदर ये जो फ्रोज़न में कुछ होता है ना, वो जो एल्सा के पास होता है, वो है आइस जो बोलते हो ना, आइस फ्लेक्स वो इसके अंदर है। ये देखो, प्रिटी लग रहा है थोड़ा। सो अब हम इसको वापस में डाल देंगे और बाद में खेलेंगे। ओके, सो नेक्स्ट है मेरे पास ये बॉक्स, तो मुझे पता नहीं है कि इसमें क्या है। तो लेट्स अनबॉक्स इट। तो एक पहन लेते हैं। आओ, खुल गया। ये तो मैंने एक मंगाया था, ये दो क्यों आ गए? ओह हाँ, वो 2 पीस था। तो ये तो पैकेट में, हम इसको अनबॉक्स करते हैं। मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है, तो हम इसको अभी पैकेट में रहने देंगे और हम इसको खोलेंगे। वैसे ये भी बहुत प्रिटी है। तो कौन सा खोलूँ? थिंक दिस वन, यही खोल लेते हैं। तो आई थिंक ये टाबा स्क्विशी है। हम इसको थोड़ा फाड़ेंगे नहीं। ओह माय गॉड, ये स्टिकी नहीं है, ये अच्छा है। पर इसके स्प्रिंकल्स निकल जाते हैं, but that's okay. It's so cute. हम इसके सारे स्प्रिंकल्स निकाल देते हैं पहले, और जो वो लोग सेपरेट करते हैं, ये सेपरेट नहीं होता है। ये अच्छी बात है, गंदी बात है, मुझे तो ये खोलना भी नहीं था, वरना ये बहुत ज़्यादा डर्ट हो जाता, फिर पूरी मेहनत लगती इसको धोने में, जो मेहनत लगती भाई। तो ये ऑलमोस्ट निकलने वाले सारे, और ये बहुत हार्ड है क्योंकि ये थोड़ा सा स्टिक हो रखा है इसमें, तो ये एक एक निकालना बहुत मुश्किल है। ये आपको दिख भी रहा है? आप बताओ कि इसमें स्प्रिंकल्स है कहाँ पे? मुझे खुद नहीं दिख रहा है, नहीं है शायद। ओ ये रहा, दो है। ओके, फाइनली ये कंप्लीट हो गया। ओह, ये स्टिकी है, उतना भी नहीं है जितना मेरा कैट पॉ था, जो मैं अपने फ्रेंड के लिए लाई थी। यह अच्छा, मैं कर मैं दूसरा वाला भी खोल दूँ, खोल देते हैं। पहले हम इसका स्प्रिंकल्स इसमें लगा देते हैं। ओह, एक ही बार में सारे आ गए।
ओके, तो हम ये वाला खोलते हैं। पर ये अच्छे लगे मुझे क्योंकि ज़्यादा स्टिकी भी नहीं है। तो कुछ लोगों को स्टिकी बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने एक खोल दिया है। इसमें बहुत ज़्यादा स्प्रिंकल्स है। ओए गिर रहा है। अगर हम इसे खेलेंगे ना ऐसे तो ये गिर रहा है। ये देखो, गिर रहे हैं ये सारे। तो हमें शायद से इसको थोड़ा सा साइड रखना होगा, या फिर इसके सारे स्प्रिंकल्स निकालते हैं। दोनों के निकाल लेते हैं ना, क्या दिमाग है मेरे पास। तो मैं इसके सारे स्प्रिंकल्स इसमें वापस डाल दूँगी। ओके गाइस, मुझे इतने से निकालने में 5 मिनट क्यों लग गए, और अभी ये पूरा बचा हुआ है। ये देखो, तो 1 घंटा लगने वाला है या आधा घंटा इसको पूरा साफ करने में। वैसे ये तो बहुत फ्री है पिंक वाला। ओके, तो अब मिलते हैं इसको और या पूरा कंप्लीट करने के बाद। ओके गाइस, तो फाइनली ये निकल गए हैं सारे के सारे। इतने अच्छे लग रहे हैं। चारों खोलते हैं साथ में उसका करते हैं। तो ये और इसका कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा, एंड इसका और इसका। 3, 2, ओ माय गॉड। या फिर इन दोनों को साथ में स्क्विश करते हैं, और ओ ये जो लिखा है, इट इज नॉट दैट स्टिकी। 3, 2, 1। जन्नत। लव इट गाइस। और इतने और इसमें है स्प्रिंकल्स, इतने ही थे जो मुझे इन दोनों को निकालने में आधा घंटा लग गया, और वो अब इतने से दिख रहे हैं। ओके, तब हम इन दोनों को साथ में स्क्विश करते हैं और इन दोनों को साथ में स्क्विश करते हैं। 3, 2, 1। माय गॉड। पर मुझे ये उतना अच्छा लगा कि बहुत हार्ड है, और ये मुझे अच्छा लगा क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट, ये स्लो राइजिंग है। हमने इसे स्क्विश कर दिया, हमने इसको ऐसे पकड़ा, इससे ये क्या निकल रहा है? कोई बात नहीं, हम स्क्विश करेंगे एंड इग्नोर दैट। इट्स ओके। Okay, what the hell? हाँ, इसको हाथ में लगा के देखते हैं। What is this? ओ, ये जो नीडो के अंदर होता है, भाई तो नीडो है नहीं, तो फेक नीडो है। बहुत ज़्यादा स्टिकी है ये तो फिर ये इसका तो है नहीं है, पर ये इतना स्टिकी क्यों नहीं है फिर? देखो, अब हम हाथ
धोने के बाद मिलते हैं। ओके गाइस, मैंने हाथ धो ली है, अभी थोड़ी सी स्टिकी है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।